हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी को हमारे मोबाइल इंडिया ज्ञान में स्वागत है। तो आज हम बताने वाले हैं नॉर्मल कीपैड मोबाइल का चार्जिंग रिप्लेसमेंट कैसे करें। उसी जगह पे लग जाएगा। इतना करने के बाद में मैकेनिकल पेस्ट लगाकर उसी जगह पर ब्लोअर से हल्का हल्का हीट करना होगा। देखिएगा, इस चार्जिंग कनेक्टर 100% वर्क कर रहा है और यह कनेक्टर बहुत मजबूत और टिकाऊ कनेक्टर है। इस प्रकार में आप भी कनेक्टर लगाओगे तो किसी प्रकार का परेशानी नहीं।